तो गाइस बताते हैं आज आसान तरीके से गियरबॉक्स कैसे डालना है। वीडियो शुरू होने से पहले लाइक करें, फॉलो करें। तो गाइस यो गड़र गड़र एक साइड को बड़े चल रहा है, एक साइड को बेकार चल रहा है। अब ले लेते हैं औजार। अब खोलते हैं इसकी पीछे की बेस के सारे पैच खोल लेने हैं। अब हमारे बेस के पैच खुल गया है। अब देखो ये हमारी मोटर और गियर बक्सा गाइस अब लिटा लेंगे से और इसके पैच खोलते हैं बेस के। तो गाइस दो पैच तो यहाँ होते हैं, दो एक इसमें होता है गाइस एक इसमें होता है, दो इसमें होते हैं गाइस पैच, और दो साइड में होते हैं, एक योरा और एक पल्ली तरफ है। तो सारे पैच खोल लेने हैं। अब पैच देख पल्ली से रख लेने हैं। अब हमारे पैच खुल गया है। अब हम लिटा लेते हैं मशीन को। अब हम निकाल लेते हैं इसकी बेल्ट। तो गाइस बहुत जल्दी से निकल जाती है बेल्ट। तो अब हमारी खुल गया है। अब हम निकालते हैं गियर बक्सा। अब साइड में रख लेनी है। तार का ध्यान दे रहे हैं, तार ना टूट जाए। अब खोल लेते हैं इसके पुली। आपको 13 की चाबी से पैच खोल लेना है पुली का। तो गाइस मैंने पुली का पैच खोलता हूँ मैं। अब हमारी खुल गया है पुली। अब ये जो पैच दिख रहे हैं तुम्हें, ये वाले, इन्हें सबको खोल लेने हैं। इनको 4 मुंह के पैचकस से खोल लेने हैं। अब हमने खोल लिया है पैच। अब निकालते हैं गियर बक्सा खींच लेना है। गियर बक्सा निकल गया है। रबड़ का ध्यान दे रहे हैं। रबड़ इसमें लगा देते हैं, मशीन में कपड़ा मार के लगाते हैं। ये पानी रोकने की सील होती है। तो गाइस मेरे पास एक टूट की मशीन का गियर बक्सा रखा था, मैंने रख लिया है। तो गाइस आप नया लाओ। तो गाइस पुली नहीं आती, पुरानी लगानी पड़ती है। पुली लगानी पड़ती है पुरानी। अब खींच लेते हैं हम सारे पैच इसके। पैच ढीले नहीं छोड़ने हैं। अब खींच लेते हैं पुली का पैच टाइट करके खींच लेना है। अब खिंच गया हमारी पुली। अब खड़ी करते हैं मशीन को। इस पे लगाते हैं बेस के पैच। बेस को अच्छी तरह बिठा लेनी है। अब हम खींचते हैं पैच। अब हमारे खिंच गए पैच। अब कर लेते हैं सीधी से। अब इसमें डालते हैं बेल्ट। तो जो गाइस पहले पल्ली तरफ चढ़ा लेनी है, फिर उरली तरफ चढ़ाएगी। अब खींचते इसका पर सीटर में 10 के नट लगेगा। एक मुंह का पैचकस भी लग जाए, टाइट करना है पूरा। अब लगा लेते हैं बेस के सारे पैच लगाने हैं। तो गाइस तो लाइक करें, फॉलो करें। बहुत मेहनत करते हैं गाइस। कमेंट करें। अब हमारी मशीन चल गई है। गियर बक्सा कोई आवाज़ नहीं कर रहा है।